दोस्तों, मैं अज आप जी का अपने चैनल रामगढ़िया सरदार उत्ते बहुत बहुत हार्दिक स्वागत करता हाँ। अज असी आप जी लिए एक टैक की वीडियो लैके आए हाँ। अज असी एक गैजेट की अनबॉक्सिंग करांगे। मैनू उम्मीद है कि आप जी साडी वीडियो नू पसंद करोगे तो साडे चैनल ते सबसक्राइब ना करना भुलना जी। जे साडा चैनल आप जी पसंद आवे जी, साडियां वीडियोस पसंद आन दा लाइक जरूर करना जी। धन्यवाद दोस्तों। असी अज तुहाडे लई एक नवा प्रोडक्ट लैके आए हाँ। अज असी उसकी अनबॉक्सिंग करांगे। तुसीं देख सकते हो साडे कोल है ये आईसोनिक का ब्लूटूथ स्पीकर, माइक एंड FM रेडियो प्लेयर। चलो इसकी अनबॉक्सिंग शुरू करते हैं। वीडियो ना डिले करते हुए बहुता ਜਿਹੜੇ ਵੀ ਸਾਡੇ चैनल ਦੇ नवे हैं प्लीज़ सबसक्राइब करना तो साड़ियाँ पिछलियाँ वीडियोज़ ਨੂੰ लाइक जरूर करना। तो ये वीडियो भी चंगी लगे तो इसके उत्ते प्लीज़ लाइक करना। ये है जी आईसोनिक का है एक आईसोनिक्स दा स्पीकर। इसका मॉडल नंबर है XBS665FM। ये म्यूजिक मैजिक माइक है। ये वायरलैस माइक्रोफोन स्पीकर है। साढ़े कोल अज ब्लैक वेरीएंट है। इस विच कई होर कलर वेरीएंट भी मौजूद हैं। ये बहुत अच्छी पैकिंग क्वालिटी है इसकी। ये सानू ऑक्स इनपुट भी दिंदा है, ऑडियो सॉन्ग्स भी हो जाते हैं रिकॉर्ड। इस TF कार्ड की भी सपोर्ट है। USB ड्राइव भी असी इस विच लगा सकते हैं। ब्लूटूथ का तो फंक्शन है ही है। इस विच FM रेडियो भी है। चलो तुहानू दिखाने हाँ इसका मेन बॉक्स। ये स्लीव वाला बॉक्स है। इसनू असी इस तरह उतार सकते हैं। इस तरह की सानू पैकिंग नीचे मिलती है। पैकिंग की क्वालिटी भी बहुत अच्छी है। हुण अंदर का कंटेंट देखते हैं, तुहानू कंटेंट दिखाने हाँ। अंदर इसनू खोल दिया साढ़े कोल एक इंस्ट्रक्शन मैनुअल आती है जिसनों कि पढ़ना बहुत जरूरी है। एक कैरियोके इंस्ट्रक्शन हैं जो कि सानू पढ़ना जरूरी है। असी इसनू बाद विच पढ़ते हाँ। सब तो उपर ही सानू साडा माइक शो हो जाता है। इसनू हुण असी साइड ते रखते हाँ। थले बॉक्स कंटेंट देखते हाँ। सानू ये साडा माइक एक ट्रे दे विच मिलता है। ये ट्रे बहुत अच्छी क्वालिटी दी है, बनी हुई है। सानू बॉक्स दे विच एक मिलती है USB टाइप A to USB टाइप A दी ऑप्शन मिलती है। एक सानू बहुत अच्छा मिलया है विच इसदे अच्छी लीड मिली है। ये साडे फोन माइक्रो USB तो सीधी 3.5mm जैक वाली है। हुण असी तुहानू माइक दिखाने हाँ। माइक कुछ इस तरह की पैकिंग विच आंदा है। ये माइक नूं असी तुहानू दिखाने हाँ। ये साडा माइक है। ये आईसोनिक दा है। इस विच आप जी नूं कई पोर्ट मिल जाते। इस विच आप जी नूं हैडफोन का पोर्ट मिल जाता है, वॉल्यूम रॉकर का बटन मिल जाता है, TF कार्ड का स्लॉट मिल जाता है, तो आप जी नूं माइक्रो USB चार्जिंग वास्ते मिल जाता है। ये साडे कोल पावर अप, पावर डाउन, इक्वलाइजर का बटन है। ये पावर ऑन बटन है और ये रिकॉर्डिंग का बटन है। इधरली साइड सानू एक मिलता है USB टाइप A का पोर्ट। ये साडे कोल इसका मेन स्पीकर है जिस थानी इसकी सारी आवाज़ आती है। ये स्पीकर के उत्ते ग्रिल है। ये ग्रिल की क्वालिटी, इसकी क्वालिटी प्रोडक्ट की बहुत अच्छी है। इनू हाथ में पकड़दे पता लगता है जी। ये ऊपर सानू माइक्रोफोन मिलता है। ये माइक्रोफोन की ग्रिल है। इधर कोयल है। चलो असी इसका टेस्ट करके देखते हाँ, तुहानू दिखाने हाँ इसका टेस्ट। पावर ऑन करांगे जी। The Bluetooth device is ready to pair. पावर ऑन हो चुकी है। पहला असी इसका माइक टेस्ट करांगे। हेलो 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 गुड इवनिंग मेरे दोस्तों, की हाल चाल है। हुण असी इसका इक्वलाइजर बता रहे हैं। हेलो
ਹੈਲੋ ਤੁਸੀਂ ਇਸਦੀ ਸਾਊਂਡ ਕੁਆਲਿਟੀ ਦੇਖ ਹੀ ਸਕਦੇ ਹੋ। ਇਹ ਇੱਕ ਬਹੁਤ ਵਧੀਆ ਪ੍ਰੋਡਕਟ ਹੈ। ਜੇ ਤੁਹਾਡਾ ਮਿਊਜ਼ਿਕ ਦੇ ਵਿੱਚ ਸ਼ੌਂਕ ਹੈ ਜਾਂ ਤੁਹਾਨੂੰ ਗਾਉਣ ਦਾ ਸ਼ੌਂਕ ਹੈ, ਤੁਸੀਂ ਇਸ ਰਾਹੀਂ ਆਪਣਾ ਗਾਉਣ ਦਾ ਸ਼ੌਂਕ ਵੀ ਪੂਰਾ ਕਰ ਸਕਦੇ ਹੋ। ਤੁਸੀਂ ਇਸ ਵਿੱਚ ਮੈਮਰੀ ਕਾਰਡ ਦਾ ਸਪੋਰਟ ਲਗਾ ਕੇ ਤੁਸੀਂ ਇਸ ਵਿੱਚ ਨਾਲ ਗਾਣਾ ਜਾਂ ਕੋਈ ਜੋ ਵੀ ਆਪ ਨੂੰ ਪਸੰਦ ਲੱਗਦਾ ਹੈ ਉਹ ਆਪ ਹੀ ਚਲਾ ਕੇ ਨਾਲ ਉੱਤੇ ਬੋਲ ਸਕਦੇ ਹੋ, ਜਿਸ ਨਾਲ ਆਪ ਦਾ ਰਿਆਜ਼ ਵੀ ਹੋ ਸਕਦਾ ਹੈ। ਇਸ ਵਿੱਚ ਇੱਕ ਹੋਰ ਆਪਸ਼ਨ ਮੈਨੂੰ ਫਨ ਮੋਡ ਪਤਾ ਚੱਲਿਆ ਹੈ ਕਿ ਇਹ ਆਵਾਜ਼ ਬਦਲ ਦਿੰਦਾ ਹੈ ਤੇ ਆਵਾਜ਼ ਪਤਲੀ ਕਰ ਦਿੰਦਾ ਹੈ ਤੇ ਆਵਾਜ਼ ਬਰੀਕ ਕਰ ਦਿੰਦਾ ਹੈ। ਤੁਸੀਂ ਦੇਖ ਸਕਦੇ ਹੋ ਇਹ ਸਾਡੀ ਨਾਰਮਲ ਵੌਇਸ ਹੋਏਗੀ। ਹੈਲੋ ਹੈਲੋ ਇਹ ਆਵਾਜ਼ ਬਹੁਤ ਬਰੀਕ ਕਰ ਦਿੱਤੀ ਸੀ ਸਾਡੀ। ਹੁਣ ਅਸੀਂ ਦੂਜਾ ਮੋਡ ਦੇਖਾਂਗੇ। Hello, hello, hello. ਇਸ ਦੀ ਥੋੜੀ ਹੋਰ ਅਪ ਹੋ ਗਈ ਸੀ। ਹੁਣ ਅਸੀਂ ਤੀਸਰਾ ਮੋਡ ਦੇਖਾਂਗੇ। ਹੈਲੋ ਹੈਲੋ ਹੈਲੋ। ਇਸਨੇ ਸਾਡੀ ਆਵਾਜ਼ ਨੂੰ ਥੋੜਾ ਪਿਚ ਦੀ ਲੋ ਕਰਨੀ ਸ਼ੁਰੂ ਕਰ ਦਿੱਤੀ ਹੈ। ਇਸ ਵਿੱਚ ਪਿਚ ਹੋਰ ਹੋ ਚੁੱਕੀ ਹੈ। ਹੈਲੋ ਹੈਲੋ ਇਹ ਸਾਡੀ ਨਾਰਮਲ ਵੌਇਸ ਹੈ। ਇਸ ਵਿੱਚ ਅਸੀਂ ਬਲੂਟੁੱਥ ਸ਼ੇਅਰਿੰਗ ਵੀ ਕਰ ਸਕਦੇ ਹਾਂ। ਇਹ ਬਲੂਟੁੱਥ ਨਾਲ ਕਨੈਕਟ ਹੋ ਜਾਂਦਾ ਹੈ। ਮੈਂ ਤੁਹਾਨੂੰ